हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल SK मैकेनिक के अंदर। आज अपने पास एक गाड़ी है मारुति अल्टो 800। इसके अंदर भी स्टार्टिंग प्रॉब्लम आ रही है गाड़ी के अंदर। मैं आपको बताता हूँ पूरी गणित। आप मेरी वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना, आपको पूरी बात समझ में आएगी। ऐसी एक वीडियो मैंने अपनी अल्टो 800 की बना रखी थी, उसके अंदर अलग प्रॉब्लम थी, इसके अंदर अलग प्रॉब्लम है। आपको क्या करना है, चेक करने का तरीका क्या है वो तो आपको पता होगा। फिर मैंने उस अल्टो 800 की एक वीडियो पढ़ी, उसके अंदर बताया होगा आपको कि भाई इस तरीके से चेक करो, पहले लाइट आती है कि नहीं आती मीटर में, फिर हर चीज़ मैंने आपको बताई थी, वो आपने वीडियो देखी होगी। ये वीडियो अलग रीज़न के लिए है। इसके अंदर क्या हो रहा है, गाड़ी चलाते हैं तो ये जो लाइट है ना पीली वाली, दिख रही है आपको, ये लाइट ब्लिंक करती है। गाड़ी जैसे ही चलती है तो ये लाइट ब्लिंक करती है ज़्यादा 20। तो कस्टमर अपने पास शिकायत लेकर आया गाड़ी की कि उसकी गाड़ी चलती है और ये लाइट ब्लिंक करती है। तो ये गाड़ी मैं पूरी चेक कर रहा हूँ। गाड़ी को मैंने दूसरे सामान, तो जैसे मैंने पहले अपने पास गाड़ी आई थी, जो मेरे पास इतना टाइम नहीं था, तो मैंने फटाफट, जैसे मैं आपको बताता हूँ, रुको 2 मिनट बाहर निकालता हूँ, ठीक है। जैसे गाड़ी है, ये है गाड़ी मारुति अल्टो 800। इसके अंदर क्या हुआ, DTC कोड आना था P0302, P0303। सबसे पहले P0303 का आ रहा था, और फिर उसके बाद मैंने गाड़ी चलाई तो दोनों कोड एक साथ आ गए, P0303 और P0302। तो सबसे पहले मैंने P0303 वाली एक कोयल लगा के देखी थी। इसके अंदर दिक्कत क्या है, मैं आपको पूरी वीडियो देखना, आपको दिक्कत मालूम चलेगी कि भाई दिक्कत क्या थी। आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। आप पूरी गाड़ी के अंदर वायरिंग ये सब मैंने इसके अंदर चेक करी, लेकिन प्रॉब्लम कुछ अलग ही थी। तो आप मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको समझ में आएगी। ये मैंने गाड़ी निकाली थी, ये कोयल सबसे पहले 303 नंबर P0303 की, ये दिख रही है आपको 3 नंबर सिलेंडर की। एक कोयल मैंने खोली है, इसके अंदर मुझे लगा है कार्बन भी आ रहा था। मैं आपको बताता हूँ, ये कोयल भी मैंने खोल के देखी थी, ये आपको बताता हूँ, ये आपको दिख रही होगी देखो। अभी अंदर आप देख सकते हो इसको, ये पूरी मतलब ये अंदर से गल चुकी है। इसको मैंने साफ़ नहीं किया, मैंने दूसरी लगा के देखी थी, जब मुझे लगा कि शायद इसकी वजह से दिक्कत होगी, तो ये मैंने दूसरी लगा के देखी थी। लेकिन आगे हालांकि ये ख़राब है, मैंने ये भी दूसरी लगा के देख ली, फिर भी गाड़ी के अंदर दिक्कत आ रही थी। फिर भी गाड़ी चलाते हैं, वही लाइट जो अंदर है ना, ECM वाली लाइट, वो लाइट बिलिंग करती है वापस। क्योंकि मुझे लगा यार गाड़ी में दिक्कत क्या है, तो मैंने सर्विस मैनुअल के हिसाब से चेक की थी इसको। सर्विस मैनुअल के हिसाब से चेक किया, तो फिर उसने बताया कि भाई आपकी गाड़ी के अंदर का कंप्रेशर कम होगा तो भी ये दिक्कत आएगी, गाड़ी के अंदर अगर वाल क्लियरेंस की दिक्कत आएगी तो भी ये दिक्कत आएगी। तो मैंने फिर इसके बाद टेपिड कवर खुलवाया। पलग इसकी एकदम सही है, पलग भी मैंने खुलवा के देख लिया था। ये पलग है अपने पास, पलग भी मैंने दूसरे लगा दिया था। इसके अंदर चेक करने का तरीका क्या है, लाइट बिलिंग करेगी, DTC आ रही है, ठीक है। तो मैंने इसका टेपिड कवर भी खुलवाया, मैंने इसके टेपिड भी शेड कर लिया है। हमेशा ध्यान रखना, जब दिक्कत आती है ना गाड़ी के अंदर, टेपिड जाम होते हैं तो भी ये दिक्कत आती है। टेपिड अगर जाम हो जाते हैं, वाल अगर एक भी ढीला नहीं है, तो भी ये दिक्कत आ सकती है। टेपिड जाम होंगे तो गाड़ी लाइट बिलिंग करेगी, और इसके अंदर टेपिड भी एकदम सही है। फिर मैंने इसकी कोयले वाली, ये जो कोयल है ना, इन कोयलों के वायरिंग भी मैंने तीनों के अंदर सप्लाई चेक कर ली है। इन तीनों वायरिंग के अंदर, इस तीनों कपलरों के अंदर, और तीनों वायरों के अंदर मैंने इसकी सप्लाई भी चेक कर ली है। सप्लाई भी एकदम सही आ रही है भाई। मैंने कोयल भी दूसरी लगा के देख ली, टेपिड भी देख लिया, इसकी सप्लाई भी देख ली। फिर मुझे लगा इंजेक्टर वायरिंग के अंदर, तो मैंने इंजेक्टर वायरिंग के दोनों वायरों की सप्लाई भी, ये दिख रहे होंगे आपको, इन दोनों वायरों की सप्लाई भी मैंने चेक कर ली, ठीक है। तीनों कपलर की दो वायरों की, इनकी सप्लाई भी मैंने चेक कर ली, वो भी एकदम कंप्लीट है। फिर मैं एक बार और चला के लाया, क्लियर करने के बाद मैंने कहा हो सकता है लूज कॉन्टेक्ट हो किसी के अंदर। फिर मैं चला के लाया, फिर भी गाड़ी के अंदर मिस्टेक आ रही है। तो मुझे लगा कि इसके अंदर है क्या। तो फिर अपन ने, अगर आपके पास भी अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आए, आप वीडियो को देखना, आप समझ जाओगे। अगर आपके पास भी अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आए तो आपको क्या देखना है कि भाई आपने इग्निशन कोयल भी चेंज कर दी, प्लग भी चेंज कर दिए, टेपिड भी सेट कर दिए, यहाँ तक के अपन ने इंजेक्टर वायरिंग और इसकी वायरिंग भी अपन ने चेक कर ली, फिर भी गाड़ी के अंदर मिस्टेक आ रही है। तो फिर मुझे डाउट लगा इसके फ्यूल के अंदर। तो मैं एक बार जब बोतल लेकर देख, फिर आपको क्या करना है भाई, आपने सब कुछ चेक कर लिया, डायरेक्ट आपको हेड नहीं उतारना है। कई बार क्या होता है कि भाई वाल जाम हो गई होंगी है, आपको डायरेक्ट हेड नहीं उतारना है। पकड़, वीडियो पकड़। तो मैंने इसका पेट्रो पाइप छुड़ाई है। पेट्रो पाइप छुड़ाने के बाद चाबी ऑन करता हूँ मैं। चाबी ऑन कर, ठीक है, बंद कर दे। तो आप देख सकते हो इसके अंदर क्या हो रहा है। इधर पास में वीडियो के अंदर, ये टैंक के अंदर पानी है, ये दिख रहा है आपको,
आपको दिख गया होगा पेट्रोल। ये टैंक में पानी है तो क्या हो रहा है, इधर पास में ला भाई। 3 नंबर की ड्यूटी थी सबसे पहले, इसने क्यों दी इंजेक्टर वाली P0303 की ड्यूटी थी ना, क्यों दी? इधर ला फ़ोन मुझे देते। ये पेट्रोल के अंदर आप पानी देख सकते हो, इसके अंदर मिस्टेक क्या निकली है, ना इंजेक्टर की मिस्टेक, ना कोयलों की, ना प्लग की मिस्टेक, किसी की मिस्टेक नहीं। इसके अंदर मिस्टेक किसकी है? फ्यूल के अंदर पानी आ गया था, पेट्रोल के अंदर पानी आ गया था। और 3 नंबर की ड्यूटी सबसे पहले देगा, सबसे पहले 3 नंबर की ड्यूटी क्यों देगा, ये भी आपको मैं एक रीज़न बता देता हूँ कि भाई आपको लगेगा यार देगा तो सबकी ड्यूटी देना चाहिए अगर पेट्रोल में पानी है तो, लेकिन वो सबसे पहले क्या करेगा, 3 नंबर सिलेंडर की ही देगा, 3 नंबर इंजेक्टर P0303 की। वो 2 की और 1 की बहुत कम देगा, शायद ही देगा अगर आपकी दिक्कत है। क्यों? क्योंकि ये पाइप है। और आप कॉमन रेल देख सकते हो, कॉमन रेल के जस्ट सबसे पहले इंजेक्टर कौन सा आ रहा है? 3 नंबर का। तो सबसे पहले DTG फ्यूल यहाँ पहुँचेगा, सबसे पहले DTG इसी की शो करेगा, P0303 की। फिर आगे अगर P0202 भी आ सकती है, P0100 ये भी आ सकती है, P0202 भी आ सकती है, P0302 सॉरी P0202 नहीं, P0302 भी आ सकती है। तो सबसे पहले P0303 की देता है। क्यों? क्योंकि ये पाइप के जस्ट पास में इंजेक्टर 3 नंबर का लगा हुआ है, इसलिए सबसे पहले ये DTG शो करता है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को आप लाइक करना, कमेंट्स करना और सब्सक्राइब करना। इसी तरह मेरे चैनल पे बने रहना, और भी इसी तरह की और वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे डालता रहूँगा। एक अल्टो RC की वीडियो मैंने पहले डाली थी, आपको पता होगा, ये थोड़ी डिफरेंट थी, इसलिए मुझे लगा कि उसके अंदर तो पेट्रोल प्रेशर ही नहीं आ रहा था, इसके अंदर क्या फ्यूल के अंदर ही पानी मिक्स है, तो 3 नंबर की DTG शो कर रहा था ये। तो अगर मैं क्या टेपी पूरी फिटिंग कर देंगे अपन, अब कस्टमर से बात करके उसका टैंक उतारेंगे, उसके बाद अपन पूरी कार्रवाई करेंगे आगे। और अगर वो डालने के बाद अगर फिर भी अगर दिक्कत आ रही तो इंजेक्टर ख़राब हो सकता है पानी के हिसाब से, लेकिन इसके अंदर बहुत नोक का चांस रहेगा कि इंजेक्टर ख़राब होता है। आप तो फ्यूल पंप क्या नाम पेट्रोल चेंज करके गाड़ी कंप्लीट हो जाएगी आपकी। ठीक है, थैंक यू।